तो भाई दिल्ली में बुलडोजर चलने लग गया यार। 7 तारीख को सुबह 5 बजे के करीब तुर्कमान गेट पर फैज लाई मस्जिद के पास जितने भी अवैध निर्माण थे उनको एमसीडी द्वारा बुलडोजर से गिराने का काम मिला था कोर्ट द्वारा, जिसकी बहुत ज़्यादा निंदा करी और वहाँ के लोगों ने बहुत पत्थरबाजी करी और पुलिस ने भी अपनी सेफ्टी में आंसू गैस के गोले दागे। पर भाई जब ये शांत हुआ उसके बाद वहाँ पर कई इमारतें गिराई गई जो कि बैंक्वेट हॉल के रूप में थी। वहाँ पर कई क्लिनिक भी है जो अवैध निर्माण में आते हैं। कोर्ट का फैसला ये था कि फैज लाई मस्जिद को छोड़ के वहाँ के जितने भी अवैध निर्माण है उनको सबको गिरा दिया जाए। और लोग कुछ ऐसा ही बोल रहे हैं कि फैज लाई मस्जिद को भी गिरा दिया जाए, पर भाई ऐसा कुछ नहीं है। ऊपर आप देख सकते हो फैज लाई मस्जिद एकदम सही है। लड़ाई के काम मत करो भाई, झूठे बम मत फैलाओ।